हाय गाइस, आज मैं बनाऊंगी भिंडी की भाजी। तो सबसे पहले भिंडी को धो के उसको अच्छे से कट कर लेंगे। उसके बाद कट कर लेंगे थोड़ा सा प्याज और हरी मिर्च। केटल पे डालेंगे थोड़ा सा ऑयल और इसको गरम कर लेंगे। जब ऑयल अच्छे से गरम हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे चॉप किए हुए प्याज और हरी मिर्च और इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। जब प्याज गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तब हम इसके साथ डालेंगे चॉप किए हुए भिंडी और उसमें डालेंगे स्वाद अनुसार थोड़ा सा नमक, हल्दी और मिर्ची पाउडर। 10-15 मिनट तक इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। 10-15 मिनट के बाद देखेंगे हमारा भिंडी भाजी बनके तैयार है। इसको गरम गरम रोटी के साथ खाने में बहुत अच्छा लगता है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलना।